चैनल। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी एक कहवा जो कि सर्दियों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल जिस तरह के मौसम हुआ हुआ है, स्मोक का मौसम है। लाहौर पंजाब एरिया में तो बहुत ज़्यादा स्मोक हो रही है, लोगों के गले ख़राब हो रहे हैं, गंदी बलगम हो रही है, ब्लॉकेज हो रहा है, चेस्ट इन्फेक्शन हो रहे हैं, नाक बंद हो रहा है। तो इन सारे मसलों का हल आज मैं लाई हूँ आपको एक ही कहवे में। अगर आपको ज़्यादा मसला हो तो आप इसको सुबह और शाम में भी ले सकते हैं, वरना अगर आप इसको डेली रात में ले लेंगे तो आपको जो थोड़ा बहुत मसला भी होता है वो ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ साथ जो आपको खांसी होती है सर्दियों में बहुत बुरी वाली, वो भी इसके साथ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। बहुत ही क्विक रेसिपी है और बहुत ही अच्छा नुस्खा है, बहुत अच्छा नुस्खा है। इसमें बहुत सी आम सी चीज़ें हैं जो कि हमें बहुत ईजीली किसी भी जनरल स्टोर पर सारी की दुकान से मिल जाएंगी। इसके लिए जो सबसे पहली चीज़ है वो है मुनक्का, मुलट्ठी की लकड़ी। हमने मुलट्ठी की साबित लकड़ी ही ले लेनी है, पाउडर लेने की ज़रूरत नहीं है, इसमें से अच्छा रस निकल जाता है। थोड़ी सी मैंने लिया है चाय पत्ती, ये आपकी मर्ज़ी, अगर आप लेना चाहते हैं तो ले लें, अगर आप नहीं लेना चाहते तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, क्योंकि अगर किसी को कहवे में कलर चाहिए हो तो वो ले लेता है, अगर नहीं चाहिए हो तो वो नहीं लेता है। मैं ले रही हूँ। इसके साथ मैंने लिया है सौंफ और थोड़ी सी मैंने चीनी ली है और एक मग में ले रही हूँ पानी। पानी में 2 मग लूँगी, अगर मैं 1 मग बना रही हूँ तो मैं 2 मग पानी ले लूँगी और फिर उसको पकाकर मैं 1 मग कर लूँगी। तो चलें जी, करते हैं शुरू। ये मैंने अपना चूल्हा चला लिया, मैंने अपना सॉस पैन रख दिया, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पानी। ये मैंने इसमें डाल दिया 2 कप पानी। अब मैंने क्या करना है, इस पानी को हल्का सा गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद मैंने अपने सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें डाल देने हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसको हर तरह का पेशेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई भी चीज़ गर्मता से आती नहीं है। किडनी वाला पेशेंट इसको इजीली इस्तेमाल कर सकता है। इसके साथ साथ ये आपकी एसिडिटी भी ख़त्म करता है, खांसी भी ख़त्म करता है, आपके गले में बलगम को भी ख़त्म करता है। बहुत ही अच्छा और बहुत ही आजमूदा नुस्खा है। मुझे याद है कि हमारी अम्मी जान जो हैं वो हमें बचपन से ये पिला रही हैं। जब भी हमें थोड़ा सा गला ख़राब होना या हमें खांसी होनी सर्दियों में, तो उन्होंने फट से हमें मुनक्का मुलट्ठी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये नुस्खा मेरे व्यूवर्स के साथ शेयर किया जाए। जिस तरह कि आजकल इतनी ज़्यादा स्मोक बढ़ी हुई है, उसमें आप सबको इस चीज़ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। ये देखिए पानी मेरा हो गया गर्म, बबल्स इसमें आना शुरू हो गया है। मैं सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर एक साथ ऐड कर दूँगी। अब मैंने इसको पका लेना है। मैंने इसको इतना पकाना है कि मैंने इसके अंदर अगर 2 कप पानी डाले हैं तो वो पककर 1 कप हो जाए। ये आप देख रहे हैं कि हमारे कहवे का कितना प्यारा कलर आ गया। एक तो मैंने इसके अंदर जो थोड़ी सी पत्ती डाली थी, उसके अलावा जो मुनक्का और मुलट्ठी होती है वो भी अपना कलर छोड़ती है। ये देखिए, बस थोड़ा सा हमने इसको और पकाना है, फिर हमने इसको छान लेना है। छान के फिर हम इसके अंदर, अगर आप हनी ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं हनी ऐड नहीं करूँगी क्योंकि मैंने इसके अंदर ऑलरेडी चीनी थोड़ी सी वो डाल ली है। और सबसे बड़ी इस कहवे की जो बात है वो ये है कि इसका जो टेस्ट होता है वो बहुत ही मज़े का होता है, बहुत ही मीठा टेस्ट होता है। इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो सारे के सारे बहुत स्वीट हैं। जो लकड़ी है उसका टेस्ट बहुत ही मीठा है, मुनक्का भी बहुत मीठा होता है। ये बहुत मज़े का कहवा होता है। आप अपने बच्चों को भी पिला सकते हैं, किसी को भी पिला सकते हैं। जिस तरह के आजकल बच्चे जो हैं वो कोई भी कहवा पीने में, या फिर हम उनको ज़्यादा चाय नहीं दे सकते, तो उनके लिए भी ये कहवा जो है बहुत ही मुफीद है, बहुत ही अच्छा है। और मैं होप करती हूँ कि आपको मेरा चैनल बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा होगा, और बहुत सी ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। ऐसे जो वीडियोस होती हैं जिसमें किसी की मदद हो सके उसको तो वाकई ही शेयर करना चाहिए, क्योंकि ये कहवा आजकल बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हम सबकी दूसरों की हेल्प कर सकें। जी, तो ये मेरा कहवा जो है वो पक के रेडी हो चुका है। इसको मैंने 2 मिनट के लिए रख दिया था। अब ये बिल्कुल पक के रेडी हो चुका है। मैं इसकी आंच को कर दूँगी बंद और मैं इसको छान लूँगी।
तो ये हमारा कबाब पक्के हो गया है रेडी। अब हम इसको करेंगे इंजॉय। आई होप आपको मेरी ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे कबाब कैसा लगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।